सो वेलकम बैक DCIT। आप लोग देख रहे होंगे ये NM 272 करके बोर्ड है लेनोवो का। ये पार्ट नंबर है इसका। इसमें एक्चुअली प्रॉब्लम ये थी कि इसमें ऑडियो का प्रॉब्लम था, जो कि काफ़ी ज़्यादा परेशानी उठाने के बाद ये सॉल्व हो गया है। आप देख सकते हैं यहाँ पे आपके पास अगर ऑडियो का प्रॉब्लम आए तो यहाँ पे रेड कलर में ये कट का निशान मिलेगा, आपको देख सकते हैं। अभी ये वाइट है, इसका मतलब कि साउंड है इसमें। अभी देखिए, अभी तो साउंड आ रहा है, लेकिन इससे पहले क्या था कि नहीं आ रहा था। तो इसमें मैं फ़ॉल्ट बताता हूँ क्या था। और अगर आपके पास ऑडियो का प्रॉब्लम आए तो सबसे पहली बात कि यहाँ देखिएगा, ये जो ड्राइवर दिख रहा होगा आपको साउंड एंड वीडियो का, ये नहीं शो करेगा। ये क्यों नहीं शो करता है? ये डिटेक्ट ही नहीं करता है, क्योंकि ये जो प्रॉब्लम है ये एक IC चिप, इसका जो साउंड होता है, साउंड कार्ड होता है, साउंड कार्ड ये चिप होता है इसका। ये देखिए, तो ये चिप प्रॉब्लम करता है, यानी कि डैमेज होने के कारण जो है वहाँ पे दिख रहा होगा आपको। जस्ट ऑडियो ये कनेक्टर है इसके पीछे, इसके ऊपर ये साउंड चिप होगा। ये प्रॉब्लम कर रहा था, यानी कि डैमेज था पूरी तरीके से। इसको चेंज किया अभी। तो यहाँ पे देख सकते हैं ये ऑडियो वीडियो एंड गेम जो है कंट्रोलर, हाँ कंट्रोलर ड्राइवर जो है ये आ गया है अभी फ़िलहाल। अगर आपका चिप ख़राब होगा तो ये जो है मतलब साउंड वीडियो ड्राइवर का जो है यहाँ पे दे रखा है अपडेट करने का, ये शो नहीं करेगा। तो आपको इससे समझ जाना चाहिए। और कभी कभी ऐसा भी होगा कि आप नया विंडो डालते हैं तो ये आएगा थोड़ी देर के लिए, 5 मिनट रहेगा, 10 मिनट रहेगा, इसके बाद ये यहाँ से गायब हो जाएगा। तो इसका सीधा फंडा है कि समझ लीजिएगा कि आपका ऑडियो चिप गया हुआ है। तो आपको क्या करना है, सीधा सीधा ऑडियो चिप चेंज करना है यहाँ से। मैं दिखा देता हूँ, अभी मैंने इस बोर्ड से निकाला है इसको। देखिए मेरे पास सेम बोर्ड है, लेकिन इसका पार्ट नंबर अलग है, देख सकते हैं। NM 362 है ये, जिसका मैंने चिप अभी निकाला है। आपको दिख रहा होगा चिप। ये सोल्डिंग करते समय ये अभी इसके कुछ पिन जो है आपस में टच कर रखे हैं, दिख रहा होगा। तो ये IC मैंने चेंज कर दिया अभी फ़िलहाल, जिसके कारण मेरा ऑडियो अभी आ चुका है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक एंड सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करें, ताकि ऐसी वीडियो आपको बार बार मिलता रहे। थैंक यू।